हेलो एवरीवन, आपका सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। आज मैं बताने जा रही हूँ आपकी कितनी भी पुरानी खांसी क्यों ना हो, अगर आप लोग ये होम रेमेडी बना के अगर 1 चम्मच सुबह शाम ले लेंगे तो आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। गारंटी के साथ कहती हूँ मैं। ये मैंने काली मिर्च ली है थोड़ी सी, और ये मैंने अदरक ली है, और ये मैंने शहद लिया है। तो आइए चलते हैं, बनाते हैं। ये देखिए, मैंने इस अदरक को अच्छी तरह से पीस लिया। आप चाहे तो कुंडी में भी कूट सकते हैं या आप मिक्सी जार में भी इसको पीस सकते हैं। तो आइए अब इसको छालनी में छान के और इसका जो है रस निकाल लेते हैं। ये देखिए, मैं अब इसको इसमें डाल के छालनी में और जो है इसका रस निकाल लेती हूँ। या तो आप चम्मच से भी निकाल सकते हैं इसको प्रेस करके, या आप हाथ से भी इसको दबा के। ये देखिए इसका रस जो है निकल रहा है। इस तरीके से आप दबा के छालनी में और इसका रस इस तरीके से आप निकाल सकते हैं। बहुत ही अच्छी होम रेमेडी है। आप लोगों के घर में बच्चों में अगर किसी को, बड़ों को, किसी को भी खांसी हो तो आप उसको ये होम रेमेडी बना के दीजिए और उसकी खांसी जो पुरानी से पुरानी है वो भी बिल्कुल अच्छे से ठीक हो जाती है कुछ दिनों में ही। ये देखिए, इसी तरीके से मैंने ये जो काली मिर्च है इसको भी मैंने अच्छे से पीस लिया है। और अब चलिए हम इसका DIY दवाई बनाते हैं। ये देखिए, इसमें जो है हम इस तरीके से बनाएंगे। 1 चम्मच जो है हम अदरक का रस लेंगे, 4 दाने काली मिर्च जितना कूट के और इसको इसमें डालना है। और जो है 1 चम्मच शहद का। ये देखिए 1 चम्मच जितना हमने शहद ले लिया है। अब जो है इन सभी तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है हमें। आप यकीन मानिए दोस्तों, अगर किसी को भी खांसी, अगर आप लोग ये सुबह शाम 1 चम्मच इस तरीके, सुबह तो खाली पेट लेनी है और शाम को सोने से पहले अगर आप इसको लेते हैं 1 चम्मच, ऐसे उंगली में रख के और इस तरीके से चाटना है उसको आराम आराम से। एकदम इसको मुंह में नहीं लेना है पूरी की पूरी। इसको इस तरीके से चम्मच में 1 चम्मच भर के इसको जो हमने अच्छे से मिक्स कर लिया, और इसको 1 चम्मच ऐसे भर के और इसको इस तरीके से हमें ऐसे चाटना है जीभ से। तो आप यकीन मानिए, आपकी आराम आराम से इसको लेनी है सुबह और शाम। 1 चम्मच सुबह और 1 चम्मच शाम को। अगर आप लोग इसका सेवन करते हैं तो आपकी खांसी कितनी ही क्यों ना हो पुरानी, 3-4 दिन में बिल्कुल आराम हो जाता है और फिर दवाई लेने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ती। और ये नेचुरल चीज़ें हैं, कोई नुकसान भी नहीं करती। आप लोगों के घर में अगर किसी को भी खांसी हो तो आप लोग ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा। यकीन मानिए, ये बहुत ही अच्छी प्राकृतिक चीज़ें से बनी हुई ये चीज़ें हैं जो कोई भी नुकसान नहीं करती और सेहत के लिए भी अच्छी हैं। क्योंकि अदरक भी कोई भी ऐसी चीज़ नहीं डाली है जो हमें शरीर को नुकसान करे। हमने ये सभी चीज़ें तकरीबन घर में सभी के पास होती हैं, और कभी भी किसी को भी हो तो आप लोग ये चीज़ें एट ए टाइम बना के और आप इसको यूज़ कर सकते हैं। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं जल्दी एक नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।